तबेला चाय। और ये सब्जी है जो वेज कुरचन करके है। खुरचन या कुरचन में। हेलो गाइस, क्या हाल है? आई होप आप सब अच्छे होंगे और स्वागत है मेरे एक नए ब्लॉग में। भाई मॉर्निंग के 4 बज रहे हैं, हम लोग नासिक के लिए निकले हैं क्योंकि अपना उधर भी एक क्लाइंट के पास मीटिंग है। और 3-4 दिन से मैं थोड़ा बिजी ज़्यादा चल रहा था, जिसकी वजह से ब्लॉग आ नहीं पा रहा था। और आज नासिक के लिए निकलना था तो मैंने सोचा चलो ब्लॉग शूट कर लिया जाए। थोड़ा रास्ते में भी सीन अच्छे आएंगे, घाट वगैरह है, बारिश का सीज़न है तो थोड़ा और बढ़िया सीन आएगा। चल के आप लोगों को दिखाता हूँ जहाँ जैसा सीन आता रहेगा। बाकी साथ में है भाई संतोष भाई, आप कुछ बोलना चाहोगे? गुड मॉर्निंग सभी को भाई। चलो फिर मिलते हैं, दिन की शुरुआत करते हैं भाई। तो दोस्तों सुबह हो गई है और मोस्टली मैं मुंबई का ट्रैफिक पार कर लिया हूँ। थोड़ा बहुत था, ज़्यादा नहीं था क्योंकि मॉर्निंग टाइम था। अभी उजाला हो गया है और मैं पहुँचा हूँ भिवंडी कट पे। तो थोड़ा यहाँ हम रुके, अभी चाय नाश्ता कर लेते हैं, फिर सीधे हाईवे पकड़ते हैं क्योंकि अब एक बार बैठेंगे फिर ऑलमोस्ट 150 किलोमीटर के आसपास है यहाँ से रास्ता। तो मोटा मोटा अगर ट्रैफिक नहीं मिलता है तो 2.5 घंटे लगेगा। और रास्ते में बारिश कम हुई तो जल्दी पहुँचेंगे, बारिश हुई तो थोड़ा सा रुक के सीन वगैरह लेते हुए चलेंगे। और अभी मैं रुका हूँ यहाँ पे, थोड़ा चाय वाय पी के चलते हैं। चाय की दुकान दिखाता हूँ आप लोगों को। ये है तबेला चाय के नाम से, बाहर चल के दिखाता हूँ। तबेला चाय। और इधर भाई आपको दूध, दही, पनीर, घी, मक्खन सब मिल जाएगा। और पीछे, इसके पीछे सारा तबेला है यहाँ पे। तो समृद्धि एक्सप्रेसवे स्टार्ट हो गया भाई यहाँ से। और गाड़ी का आप लोगों को मैं सीन दिखाता हूँ कितनी गंदी है। देखो पूरी तरह से गंदी हो चुकी है गाड़ी फ़िलहाल, क्योंकि बारिश की वजह से पूरा वो है। और ये रहा भाई समृद्धि एक्सप्रेसवे स्टार्ट होता है जहाँ से हिंदू हृदय स्मार्ट सम्राट बाला साहेब ठाकरे। थोड़ा सा मैं कैमरा क्लीन कर देता हूँ गाड़ी का, क्योंकि रिवर्स लेते टाइम ना बिल्कुल ही नहीं दिख रहा था। इसको थोड़ा सा उंगली लगाना पड़ता है, पूरी गंदी हो चुकी है। चलो सफ़र शुरू करते हैं भाई। और आगे आप लोगों को दिखाता हूँ मैं कसारा घाट का सीन और इगतपुरी का। सारेगामा कारवां। बढ़िया मौसम हो रहा है ना। इधर देख रहे तो अलग, उधर देख तो पूरी बर्फ ही बर्फ है। मतलब ये एक्सप्रेसवे अभी फिलहाल जहाँ पे हम पहुँचे हैं, दोनों साइड फॉरेस्ट हैं, दोनों साइड जंगल है। ये एक्सप्रेसवे है और बारिश हो रही है। ही व्यू आ रहा है फ्रंट में, देखिए। मेरे को यहीं से एग्जिट लेना है वैसे। बादल बिल्कुल विजिबिलिटी नहीं है आगे, तो ऐसा लग रहा है कहाँ आगे।
ये जो टनल अभी थी ना दोस्तों, ये 9 किलोमीटर लंबी है और मैं पूरा शूट नहीं किया क्योंकि 5-10 मिनट तो पूरे वीडियो लग जाते उसमें। और काफ़ी अच्छा है, टनल बढ़िया है, 4 लेन की है, 1 साइड, अच्छा है। आया हूँ दोस्तों मैं अपने प्रोजेक्ट के लिए नासिक में। यहाँ पे बन रहा है फ्लाईओवर और काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है। इधर मटेरियल ऑलरेडी लग चुका है, इधर लग रहा है मटेरियल और ये जाएगा बिल्कुल पीछे तक। जैसे ये एक स्पैन है बीच का 2 पिलर के बीच में, ऐसे 7 स्पैन है, सातों एक साथ बनने वाले हैं। तो दोस्तों अपना काम हो गया है नासिक से। यहाँ पे क्लाइंट से मीटिंग हो गई है, अभी निकल रहा हूँ मैं और चलता हूँ। लंच करूँगा कहीं रास्ते में, देखते हैं जहाँ बढ़िया ढाबा वाबा मिलेगा, फिर उधर लंच करके आराम से निकलते हैं मुंबई के लिए। भाई मौसम तो फ़िलहाल वैसे ही है, बारिश कंटिन्यू हो रही है और आ तो गए थे हम लोग जल्दी मॉर्निंग में, बट मंदिर में सावन चल रहा है, त्रंबकेश्वर मंदिर जाने का प्लान तो था, बट भीड़ ज़्यादा हो गई इसलिए हम लोग जा नहीं पाए, क्योंकि फिर इवनिंग हो जाता, क्योंकि सावन में भीड़ ज़्यादा होती है, इसलिए नहीं गए। नेक्स्ट टाइम ज़रूर जाएंगे। तो भाई अपना काम हो गया था, जहाँ भी हम प्रोजेक्ट के लिए जहाँ पे विज़िट किए थे काम हो गया था और टाइम हो गया फ़िलहाल 1 बजने वाला है। तो हमने सोचा हाईवे पे ढाबा दिखाई बढ़िया, तो रुक के लंच कर लिया जाए। और ढाबा काफ़ी अच्छा है, डिज़ाइनिंग काफ़ी अच्छी है, काफ़ी अच्छे चेयर वगैरह जो है आपको दिखाता हूँ मैं। ये पिलो वगैरह बना के और मचान टाइप का बनाया टेबल है और काफ़ी बड़ा है। तो खाने का टेस्ट तो अब खा के फिर बताते हैं आप लोगों को। अभी ऑर्डर तो दे दिया है, तो खा के फिर आप लोगों को दिखाता हूँ। गए वो भी काफ़ी अच्छे से किए गए हैं और बाहर की तरफ सारे ग्लास लगे हैं, तो व्यू दिख जाता है आपको बाहर से। राइस खाना आ गया है और ये सब्जी है जो वेज कुरचन करके है। खुरचन या कुरचन? कुरचन था, मतलब ये है कि वेज कुरचन था और दाल है और तंदूरी रोटी है। विद्यालय दिखाया, खुरचन है वो। ये है भाई बाहर का कुछ व्यू ढाबे का, और इसका ढाबे का नाम है करिश्मा ढाबा। करिश्मा तुम देख रहे हो वीडियो तो लाइक और कमेंट कर देना, मतलब ये वाली करिश्मा नहीं जो जिसको मैं जानता हूँ। ये फ्रंट का व्यू है कुछ। तो भाई अभी हम जिस ढाबे पर रुके थे खाने के लिए, ये देखें यहाँ पर इन्होंने बना रखा है कुछ मछली के लिए पॉट्स बना रखे हैं इन्होंने। ये सब नहीं खाया जाता अनुराग भाई, थोड़ा समझा करो ये सारी। मुझे क्या लग रहा है यहीं से निकाल के मैं बना के दे देंगे और हम खा लेंगे। वहाँ पे तुमने जो ऑर्डर किया है वो मच्छी फ्राई में वेजिटेरियन हूँ ब्रो, कभी से देखो बहुत पहले से। ये कौन सी मछली है ये? अंडा देखिए, ये चाइनीज मछली है। ये आवाज़ सुन के देखिए भाग रही हूँ। चोई नाम है, चोई। ये ब्लैक वाली कौन सी है? ब्लैक वाली 2-3 से उधर भी है भाई, ये बड़ा है। हाँ कौन सी? वो सेटल के पीछे लगा हुआ है ये वाली। ये वाइट कौन सी है यार? ये तो एकदम मुंह देखो इसका। तो ये मछली अंडा देने वाली है। हाँ ये मछली अंडा देगी। ये वाइट वाले का मुंह बड़ा अजीब है। हाँ कौन सी बोल रहे हो अंडा देने वाली? ये वाली है, आगे वाली। हाँ ये वाली का। काफी नहीं ना, लेकिन अच्छी ब्लैक वाली लग रही है। अरे इसके बहुत अच्छी आती है, व्हाइट वाले में ना बहुत अच्छी आती है, चाइनीज होती है भाई ये।
एक्सप्रेस वे पे आ गया। 100 किलोमीटर पता भी नहीं चला और 56 किलोमीटर बचा हुआ है, ऑलमोस्ट 55 किलोमीटर। और जैसे एग्जिट लिया हूँ ये 55 किलोमीटर दिखा रहा, 2 घंटे 19 मिनट, इतनी ही दूर के। अब आगे ट्रैफिक मिलेगा तब आगे कल्याण में, सिलफाटा में, उत्तर शिव में, फिर आगे कलम्बोली में, फिर पनवेल में। तो भाई अपन उधर से हो गए थे फ्री और घर जाते टाइम आ गया किया, क्योंकि कुछ सामान लेना है ऑफिस का। चल के सामान लेते हैं, आप लोगों को दिखाता हूँ व्यू। मैट्रेस फाइनल हो गया अपना और वो उस सेक्शन में था, इधर ऑर्डर प्लेस होगा। ये काउंटर फाइनल वाला है जिधर आपको कलेक्शन लेना पड़ता है अगर आपने मैट्रेस, बेड, फर्नीचर वगैरह लिया है तो। बाकी के हमने बिलिंग करा ली, वो लेके गए बड़े भाई साहब। वाह, क्या लाइट लगी हुई है। पैर उठा, पैर उठा। चलो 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 गाड़ी में ट्राई करते हैं। ये देखिए गाइस, एयरपोर्ट के साइड का रास्ता बिल्कुल खाली है, जहाँ पे 2 जाके चालान कटवाए थे। हाँ, अभी पिछले 3-4 दिन पहले इधर से आ रहा था तो वो स्पीड वाले पुलिस वाले आरटीओ वाले खड़े थे। इंटरसेप्टर ने काटा है। इंटरसेप्टर जो कार होती है वो में मशीन लेके स्पीड ट्रैक कर रहे थे और हम शायद 85 के आसपास थे या 90 के, और 60 की लिमिट है। 2000 60 की लिमिट थी, हम 220 पे थे। 2000 का चालान काट दिया गज से। दोनों गाड़ी को मिला के बता रहे हो ना, दोनों गाड़ी कटा था ना साथ एक में। गाड़ी का 2000 रुपये है। नहीं नहीं, दोनों की स्पीड मिला के बता रहे हो ना, 220। नहीं, जितनी स्पीड से उतनी हिसाब से चालान कटा, 200 की स्पीड में थे हम। कोई नहीं, देखा जाएगा, वो भी माफ होगा कि भरा जाएगा। वकीलों का अपना ग्रुप है, वो सब सेटलमेंट कर लिया जाएगा, उसकी कोई लोड की बात नहीं है। चलो गाइस, आप लोगों को आगे दिखाता हूँ और माफियाओं के शहर में अभी अपना पिज्जा पार्टी चल रहा है भाई। ये देखो, बस करो भाई, मेरे में बहुत हो गया ओरिगेनो चिली फ्लिक्स। तो दोस्तों, रात के बज रहे हैं 10 और आप लोग ये ब्लॉग देखिए। अगर अच्छा लगता है तो इसको लाइक करिए, कमेंट करिए और मिलता हूँ जल्दी आप लोगों से एक नेक्स्ट ब्लॉग में। बहुत बहुत आप लोगों का धन्यवाद।